जंगल में एक तालाब था। तालाब के दौरे एक नीम का पेड़ था। उस पेड़ पे बहुत सारी कोयले आके निम्बोली खाया करती। एक बार उस पेड़ पे एक बंदर आया। उस बंदर ने देखा कि कोयल तो बड़े मजे की निम्बोली खान लग रही है। यो देख के न बंदर ने मन मन कहा, बंदर कोयलों का झुंड कितने मजे से इन फलों को खा रहा है। लगता है ये फल बड़े मीठे और स्वादिष्ट हैं। मुझे भी इन फलों को चखकर देखना चाहिए। बंदर ने अपना हाथ निम्बोली की तरफ बढ़ाया। फिर बंदर ने कुछ निम्बोली तोड़ी, निम्बोली खाई और वो निम्बोली का कड़वापन बंदर ने कती भी बढ़िया नहीं लगा। और फिर बंदर ने सारी निम्बोली बाहर काट दी अपने मुंह थी। बंदर, हे भगवान, इतने कड़वे फल कोई कैसे खा सकता है। लग गया है ये कोयले मजबूरन इन फलाना खान लग रही ही। इनने तो कद्दे मीठे मीठे फला का स्वाद दे नहीं लिया होगा। कितनी मूर्ख ही ये कोयल। लग गया है एकला मैं ही समझदार हूँ और समझदार उनके चलते मेरा ये फर्ज बना है कि मैं ये कड़वे फल किसी भी जानवर ने ना खान दूं। और यह सोच के न बंदर ने उस पेड़ पे अपना घर बना लिया। उसके बाद कोयल का झुंड उठ पहुंचा तो बंदर उन्हें रोकन लगा। बंदर, अरे मैं तुम लोगों का इंतजार कर रहा था। तुम सब इस पेड़ पे कड़वे फलों को कैसे खा लेते हो? तुम्हें पता है नदी के उस पार फलों का पेड़ है जहाँ पे बड़े बड़े ताजा ताजा मीठे मीठे अमरूद लगते हैं। तुम्हें उन कड़वे फलों को छोड़कर उन मीठे फलों का स्वाद लेना चाहिए। तभी कोयलों के झुंड में से एक कोयल ने कहा, लेकिन बंदर भैया, हमारे पूर्वजों ने तो हमें यही खाने की सलाह दी थी। बंदर, तुम्हारे पूर्वज बेवकूफ थे जो ऐसे कड़वे फल खाने की सलाह देते थे। कोयल, लगता है बंदर भैया सही बोल रहे हैं। हमें जंगल के दूसरे फलों को अपना आहार बनाना चाहिए। और बंदर की बात मानकर सभी कोयले वहां से चली जाती हैं। बंदर अपनी समझदारी पर ऐठ रहा था। तभी पेड़ ने आवाज लगाकर बंदर से कहा, पेड़, बंदर भाई, तुमने कोयलों को मेरे फल खाने से क्यों मना कर दिया? अब मैं अकेला पड़ जाऊंगा और ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम्हें प्रकृति के नियम से छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए भैया। बंदर, चुप करो मूर्ख। पेड़ एक तो इतने कड़वे कड़वे फल देते हो, ऊपर से इतनी अकड़ भी दिखाते हो। और इसी तरह समय गुजर गया। अब कोई भी पक्षी नीम के पेड़ पर नहीं आया करता था। ऐसे ही कुछ दिनों तक चलता रहा। फिर कुछ ही दिनों में जंगल के पेड़ों पर फल लगना बंद हो गए और बंदर इस बात से बहुत परेशान होने लग गया। बंदर, हे भगवान, बेरा ने क्यों हो रहा है? पूरा जंगल घूम लिया पर मैंने तो किसी पेड़ पे एक भी फल नहीं दिखा। तभी नीम का पेड़ बोलता है, बंदर, लगता है इस बार बादल हमसे किसी बात पर नाराज है। पेड़, पहली बार तुमने कोई अकल की बात की है बंदर। बंदर पेड़ के सबसे ऊपरी छोर पर जा बैठा और जोर जोर से बादलों को आवाज लगाने लगा। बंदर, ओ बादल काका, कहाँ छुपे हो? इस बार बरसात करने का इरादा ना है कि? जल्दी आओ, तुमसे कुछ बात भी करनी है मेरे को। बादल बंदर की बात सुनकर उसके पास आ जाता है। बादल, भाई मैं तो पानी से लबालब भरा हूँ। बस एक जंगल के मोर का नाच देखना चाहूँ हूँ। हर बार जंगल में मोर नाच कर बुलाया करते मैंने और मैं उनके नाचते राजी होके न बरसात करना आया करता। बंदर, इसका मतलब जंगल के मोर तुम्हें अपना नृत्य नहीं दिखाएंगे तो तुम वर्षा नहीं करोगे? नहीं, बिना नृत्य के आनंद लिए मैं कैसे बरसात कर सकता हूँ? बंदर, अब ये जंगल के मोरों को क्या हो गया? इन्होंने नृत्य करना आखिरकार बंद क्यों कर दिया? मुझे उनके पास जाके वे समझाने पड़ेंगे। और बंदर मोर को जाकर इस बारे में पूछता है, जिसके जवाब में मोर कहते हैं, मोर, बंदर भैया, नृत्य करना तो हमें बहुत पसंद है पर हमारे पास तो केवल कोयल के सुरीली आवाज पे थिरका करें और कई दिनों तक कोयला का झुंड जो है वो गाना गाना बंद कर चुका है। तो बंदर भैया, तुम्हारी समस्या का तो अब कोयल ही हल निकाल सकती है। जिसके बाद बंदर परेशान होकर ने कोयलों के झुंड की तरफ जावे है। और जब बंदर उठ जाके कोयला तीनों पूछ है, तुमने गाना क्यों गाना बंद कर दिया? जब कोयल बंदर ते जवाब देवी ही, कोयल, बंदर भैया, हमने आपकी बात मान के कड़वी ने बोली खानी छोड़ दी थी, जिसके बाद हमारी आवाज बेसुरी हो गई है। अब हमें ऐसा हो रहा है बंदर भैया कि हमें अपनी पूर्वजों की बातों को नहीं नकारना चाहिए था। बंदर, मुझे माफ कर दो कोयल बहन, ये सब मेरी गलती से ना समझी कर दी मैंने और मेरी ना समझी की वजह से हम परेशानी में आ गए।
मैं अपने आप ने बहुत होशियार समझने लगा था और इसलिए पेड़ की बात भी नहीं माननी मैंने। कोयल, अब हमें पेड़ से जाकर माफी मांगनी चाहिए भैया, वरना धीरे धीरे पूरा जंगल खराब हो जाएगा। और फिर सभी नीम के पेड़ के पास आकर उससे माफी मांगने लगे, जिसके बाद जंगल में बारिश होना शुरू होगी और सब कुछ पहले की तरह ठीक होगा।